4 दियां दी जिंदगी है, जड़ा बंदा इस दुनिया ते है, एक दी उस दुनिया ते छोड़नी है। जी छोड़नी। मैं सैलाब के दौरान डिठे भी लोग अपने ने कब्रें नहीं बचा सकेंगे। ठीक है ना, इस दुनिया ते कोई कहते भी कोई नहीं, हर चीज़ इतने रह बननी, हर चीज़ सट के बंदा दुनिया छोड़ बननी, कफन दी कोई जेब कोई नहीं। और जितना भी कर सकते हो खुदा दी जात वास्ते करो, अच्छा अमल करो। इंसान वो अच्छा है जो मर वंजन के बाद लोग जिंदा रखें। कोई शक नहीं, कोई शक। ठीक है ना, अच्छे अल्फाज, अच्छे अल्फाज दे विच, अच्छे अल्फाज। ठीक है ना, जिंदा तो हर कोई को जिंदा को याद कर पाते ना। इंसान वो अच्छे जो मर वंजन के बाद लोग अच्छा लफ्ज़ हैं, अच्छा अल्फाज हैं, लोग याद करें। हमेशा ये भी है, ये दुनिया इंसान दी इम्तिहान दी दुनिया है, ये तो हर चीज़ है। ठीक है ना, साहिब हैसियत जितने भी लोग हैं, जितना भी कर सकते हैं,